बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, मौसम जब भी करवट लेता है, नज़ला, ज़ुकाम और फ्लू की तकलीफ़ घेर लेती हैं। छींकों के शुरू होते ही नाक बहने लगती है, गले में खराश, वरम और सर में दर्द की शिकायत, जिस्म बुखार से तपने और फोड़े की तरह दुखने लगता है। कहने को तो कई दवाएं इलाज के लिए मौजूद हैं, लेकिन इन अमराज से सही मायनों में निजात और सेहत की बहाली आज भी पुराने इलाज और पुरानी तदाबीर से ही होती हैं। नज़ला ज़ुकाम के सिलसिले में पुराने इलाज और शफाई तदाबीर की अफादियत मुसल्लमा है, जिनसे आज भी फ़ायदा उठाया जा सकता है। तो वीवर्स, आज की वीडियो में हम आपको ऐसा ही ज़माना कदीम से इस्तेमाल होने वाला इंतहाई आजमूदा और आसान नुस्खा बनाकर दिखाएंगे। तो वीवर्स, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी दरख्वास्त, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल शान हेल्दी टिप्स ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर हमें फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारा फेसबुक पेज शान हेल्दी टिप्स ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए वीवर्स, आज की ये वीडियो शुरू करते हैं। व्यूवर्स, आज के नुस्खे के लिए हमें सबसे पहले इन चीज़ों की ज़रूरत होगी, जिसमें सबसे पहले है ये काली मिर्च। फिर उसके बाद हमने इसमें दूसरी चीज़ जो चाहिए होगी वो है लौंग, जैसा कि वीडियो में आपको दिखाया जा रहा है। इसके बाद व्यूवर्स, इस नुस्खे के लिए तीसरी चीज़ अजवाइन। व्यूवर्स, इस नुस्खे में जो चौथी चीज़ ऐड होनी है वो है सौंठ पाउडर। व्यूवर्स, इसके बाद है हल्दी, और फिर इसके बाद जो हमने आखिर में ऐड करना है वो है इलायची। व्यूवर्स, वीडियो कंप्लीट देखिएगा, वीडियो का कोई भी एक पार्ट मिस करेंगे तो आप ये नुस्खा नहीं सीख पाएंगे। व्यूवर्स, सबसे पहले आपने एक गिलास पानी ले लेना है, उसको खाली बर्तन में डालना है, और फिर उसमें तकरीबन 1 चम्मच के बराबर इस तरह से सौंठ पाउडर ऐड कर देना है। व्यूवर्स, जिस तरह ये तमाम चीज़ें हम तरतीब से ऐड करेंगे, आपने भी इसी तरतीब से ऐड करनी है। इसके बाद व्यूवर्स, तकरीबन 8 से 10 दाने काली मिर्च के इसमें हमने ऐड कर देने हैं, जैसा कि वीडियो में आपको दिखाया जा रहा है। व्यूवर्स, इसके बाद हमने इसमें लौंग ऐड करनी है। ये देखें व्यूवर्स, इसमें हमने तकरीबन लौंग के 2 दाने इस तरह से ऐड कर देने हैं। व्यूवर्स, इसके बाद जो चीज़ हमने इसमें ऐड करनी है वो है अजवाइन। व्यूवर्स, अजवाइन तकरीबन 1 चम्मच के बराबर हमने इसमें ऐड कर देनी है। व्यूवर्स, जो चीज़ें जिस तरतीब से बताई जा रही हैं, आपने भी इसी तरतीब से ऐड करनी है, कोई भी चीज़ ज़्यादा या कम नहीं करनी। इसके बाद व्यूवर्स, हमने इसमें इलायची, तकरीबन 2 दाने इसमें हमने इलायची डालने हैं। ये देखिए व्यूवर्स, हमने इसमें 2 दाने इलायची ऐड कर दिए हैं। व्यूवर्स, आपने इसको चूल्हे पे हल्की आंच पर रखना है और ये साथ साथ पकने का अमल जारी रहने देना है। व्यूवर्स, इसके बाद हमने इसमें हल्दी तकरीबन 1 चुटकी के बराबर ऐड कर देनी है, जैसा कि वीडियो में आपको दिखाया जा रहा है। व्यूवर्स, आपने वक्तन फ़वक्तन इस महलूल को इस तरह हिलाते भी रहना है ताकि ये जल्द से जल्द तैयार हो जाए। व्यूवर्स, वीडियो कंप्लीट देखेगा, वीडियो का कोई भी एक पार्ट मिस करेंगे तो आप ये नुस्खा नहीं सीख पाएंगे। और व्यूवर्स, मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात, आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल शान हेल्दी टिप्स ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और साथ लगी घंटी के निशान को लाजमी से प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आपको इस तरह की हेल्थ से जुड़ी मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ बिला नागा मौसूल हो सकें। व्यूवर्स, इसके बाद हमने इसमें आखिर में तकरीबन गुड़ ऐड करना है। इस तरह से हमने गुड़ इसमें ऐड कर देना है। व्यूवर्स, अब हमने इस महलूल के पकने का इंतज़ार करना है, यानी इस महलूल के उबाल का इंतज़ार करना है। ये देखें व्यूवर्स, जब इस तरह महलूल को इस तरह से उबाल आ जाए तो व्यूवर्स, आपने इसको चूल्हे से उतार देना है, और चूल्हे से उतार कर ठंडा होने के लिए रख देना है। व्यूवर्स, कुछ देर ठंडा होने के बाद आपने इसको किसी भी साफ़ बर्तन में छान कर डाल देना है। व्यूवर्स, आपका ये नुस्खा तैयार हो गया है। जी हाँ व्यूवर्स, आपने अब इस नुस्खे का इस्तेमाल कैसे करना है। व्यूवर्स, बच्चों को अगर नज़ला, ज़ुकाम, बुखार या गले में ख़राश है तो व्यूवर्स, आपने इस नुस्खे को दिन में 1 बार लाजमी बच्चों को ये 1 चम्मच पिलाना है। और अगर 18 साल से ज़्यादा उम्र के अफराद हैं तो उनके लिए व्यूवर्स, दिन में 2 चम्मच लाजमी है। 18 साल से ज़्यादा उम्र के अफराद दिन में 2 बार इस नुस्खे का इस्तेमाल करें। दिन में 2 बार इस नुस्खे का इस्तेमाल करने से ही उनको अपने नज़ला, ज़ुकाम और बुखार में वाज़ेह फ़र्क महसूस होगा, और उनका नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, गले की खराश कम होने लग जाएगी। व्यूवर्स, इसके साथ साथ आप अगर पानी और भाप का इस्तेमाल करें तो वो भी नज़ला और ज़ुकाम के लिए बहुत मुफीद है। जी हाँ व्यूवर्स, पानी हयात बख्श ही नहीं, शिफा बख्श भी होता है। नज़ले की सूरत में सबसे ज़्यादा नाक और इसकी अंदरूनी झिल्लियाँ मुतासिर होती हैं।
वायरस से निजात हासिल करने का बेहतरीन तरीका ये है कि झिल्लियों से खारिज होने वाली रतूबत इन्हें बहाकर ले जाए। सिर्फ वर्म ही दूर नहीं बल्कि वायरस की खासी तादाद भी धुलकर खारिज हो सकती है, जिससे बड़ा आराम मिलता है और मर्ज़ की शिद्दत में भी कमी आ जाती है। व्यूअर्स, इस अमल में वज़ू का अमल बहुत मावन साबित होता है। नाक में साफ़ सुथरा पानी चढ़ाने से अंदरूनी झिल्लियाँ अच्छी तरह धुल जाती हैं। अगर पानी नीम गर्म और नमकीन हो तो इसे ज़रा अंदर चढ़ाकर बंद नाक आसानी से खोली जा सकती है। नमक की वजह से नाक में न सिर्फ वर्म दूर होता है बल्कि वायरस की खासी तादाद भी धुलकर खारिज होती है, जिससे बड़ा आराम मिलता है और मर्ज़ की शिद्दत में कमी आ जाती है। व्यूअर्स, इसके साथ साथ जो लोग चाय पीते हैं उन्हें नज़ले के दौरान बगैर दूध की चाय में शक्कर की जगह शहद और नींबू का रस शामिल करके पीना चाहिए। चाय के अलावा सादा गर्म पानी में एक चाय का चम्मच शहद और ताज़ा नींबू का रस शामिल करके चुस्कियां लेकर पीने से छीले हुए गले को बहुत आराम पहुंचता है। जी चाहे तो शहद में नींबू के चंद कतरे शामिल करके भी पिया जा सकता है। शहद में जरासीम कशी की सलाहियत होती है और नींबू में शामिल हयातीन विटामिन सी जिस्म की कुव्वत मुदाफ़त को मुस्तहकम करता है। इस मुरक्कब को धीरे धीरे निगलने से मुंह में लाभ खूब बनता है और गले को आराम मिलता है। व्यूअर्स, इसके बाद है दारचीनी। बुखार दूर करने वाले और जरासीम कशी की सलाहियत रखने वाली दारचीनी हज़ारों साल से इस्तेमाल हो रही है। मशरक़ के गर्म आबो हवा वाले मुल्कों में पैदा होने वाली दारचीनी मगरिब के सर्द मुल्कों में कभी सोने के मोल बिकती थी, लेकिन इसकी आज भी बड़ी अहमियत है। खाने पीने की मुख्तलिफ अशिया में इसका इस्तेमाल बुखार और वर्म दूर करने के लिए बहुत मौसर करार दिया जाता है। व्यूअर्स, इसके बाद है लहसुन। नज़ले का दुश्मन लहसुन। बरसगीर में लहसुन की चटनी का इस्तेमाल एक नहायत मौसर ग़िज़ाई इलाज समझा जा सकता है। बड़े बूढ़ियाँ, गले में दुखन और सूजे हुए गदूद के लिए बासी या खुश्क रोटी के एक नवाले के साथ लहसुन के 1-2 जवे सब्ज़ या सुर्ख मिर्च नमक के साथ खूब चबाकर खिलाया करती थी। इससे बलगम खूब खारिज होता है और गले और गदूदों का वर्म कम हो जाता है। व्यूअर्स, इसके बाद है अदरक, तुलसी और शहद की चाय। जी हाँ व्यूअर्स, ताज़ा अदरक कुचल कर उसका एक चाय का चम्मच रस एक प्याली गर्म पानी में शहद से मीठा करके पीने से बलगमी, खांसी, सीने की जकड़न और सीने को बहुत आराम मिलता है। बलगम खारिज होता है और पसीना आकर बुखार दूर हो जाता है। इसमें तुलसी के ताज़ा पत्तों का रस एक चाय का चम्मच मिलाने से ये और भी मुफीद हो जाता है। तुलसी के खुश्क पत्ते भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। तो व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आपको आज की हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें। वीडियो के एंड में कमेंट करके वीडियो के बारे में ज़रूर बताइएगा। व्यूअर्स, आप किसी भी नेचुरल रेमेडी के बारे में पूछना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके या मेल करके बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियोस हम उस नेचुरल रेमेडी के बारे में बनाकर आपको दिखा देंगे। तो व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। मगर व्यूअर्स, वीडियो के साथ साथ हमारा चैनल सब्सक्राइब करना आपने हरगिज़ भी नहीं भूलना। व्यूअर्स, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।